बे ओ धरती के बोझ, ये हमारी गाड़ी के सामने क्या कर रहा है? ये तेरी सड़क है क्या तेरे बाप की है? फिर ये दोनों इस बेचारे अपाहिज लड़के को बुरी तरह से मारने लगते हैं। तभी अपाहिज लड़के के पिता आकर कहते हैं, आप लोग इसे क्यों मार रहे हो? तो ये लड़का, अबे बूढ़े अपनी औलाद को संभाल के रख, अभी तक तो इसे ठोका है, अगर तू नहीं आता तो उड़ा ही देता। तब अंकल कहते हैं, अरे तुम लोगों बिल्कुल भी बात करने की तमीज नहीं है, मैं तो इसके लिए पानी लेने गया था। फिर ये लड़का उस अपाहिज लड़के को थप्पड़ मार के वहाँ से चला जाता है। उसके बाद अंकल घर आते हैं। तब उनका बेटा आकर कहता है, पिताजी क्या हुआ, सब कुछ ठीक तो है ना? तब पिता उसे पूरा बात बताता है। फिर बेटा कहता है, आप चिंता मत कीजिए, मैं उन्हें छोड़ूंगा नहीं, लेकिन अब आगे जो हुआ उसे देखने से पहले वीडियो को लाइक करके कमेंट में अपना नाम बताओ। अंत में ये लड़का इन दोनों को बुलाता है जो इस लड़के की ही कंपनी में जॉब करते हैं। फिर ये दोनों को जॉब से निकाल देता है।